हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ मेरे नानी की सीक्रेट रेसिपी, जो आपको कोई भी यूट्यूब चैनल में मिलने वाली नहीं है। ये हम सालों से बना रहे हैं। ये बनाने की रीत भी एकदम यूनिक है, एकदम अलग, जो एकदम टेस्टी सॉफ्ट बनेगा और मुंह में जाते ही घुल जाएगा। ये आप बच्चों को सर्दी खांसी जुकाम में दे सकते हो। इससे गला खुल जाता है, सर्दी में भी काफी ज्यादा फायदेमंद है। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग से लेके एंड तक स्किप किए बिना देखिए पूरी रेसिपी। 1/4 कप जितना ऑयल ले लेंगे। 1 कप जितना बाजरी का आटा लेना है। लो फ्लेम में चलाते रहना है, कुछ इस तरह से। यहाँ पे मैंने मूंगफली का तेल लिया है। हम यहाँ स्पेसिफिकली सर्दी यानी कि कफ और कोल्ड में उपयोग करने के लिए बना रहे हैं, इसलिए ऑयल का ही उपयोग करना है। यहाँ पे घी नहीं डालना है बिल्कुल भी। घी कफ की प्रकृति होती है, इसलिए घी यूज नहीं करेंगे, ऑयल ही उपयोग करेंगे। यहाँ पे जैसे जैसे आटा सिकता जाएगा वैसे वैसे लिक्विडी मिक्सचर बनता जाएगा, कुछ इस तरह से। तो एकदम लो फ्लेम में कड़छी की मदद से चलाते रहना है और इस तरह से आटे को सेक लेना है ऑयल में। तो देख सकते हैं कि धीरे धीरे लिक्विडी टेक्सचर आ रहा है। तो ये रेसिपी एकदम हटके है, एकदम यूनिक है और एकदम मिनिमम इंग्रेडिएंट के साथ बन जाती है। और सर्दी खांसी में तो बहुत ही राहत देती है, पूरा गला खुल जाता है और बच्चों को नाक बंद हो जाता है, तो उसमें भी बहुत राहत देती है। तो ये बनाइए और बच्चों को रोज सुबह शाम एक एक पीस दीजिए, तो बच्चों को बहुत आराम मिलता है। क्योंकि छोटे बच्चे नाक बंद हो जाने से बहुत ही परेशान हो जाते हैं। तो देख सकते हैं कि कैसे लिक्विड मिक्सचर आना स्टार्ट हो गया है, एकदम लिक्विड टेक्सचर आ गया है। तो हमारा आटा सीख गया है अच्छे से। यहाँ पे बाजरी का आटा है तो थोड़ा गर्म प्रकृति होता है, तो सर्दियों में बच्चों को देना बिल्कुल मत भूलिए। यहाँ पे 1 चमची भर के अजवाइन डाल देंगे, जो अजवाइन भी अच्छे से ऑयल में सेक जाएगा। तो 1 मिनट तक अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पे 1 कप से थोड़ा कम गुड़ ले लेंगे और चाकू की मदद से थोड़े थोड़े बारीक पीस कर लेंगे और डाल देंगे मिक्सचर के अंदर। इंग्रेडिएंट का पूरा लिस्ट मेरे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है, आप जाके देख सकते हो और प्रॉपर नाप के साथ बना सकते हो। तो यहाँ पे गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और गुड़ मेल्ट हो जाने तक अच्छे से चला देंगे। 1 चम्मच भर के सौंठ का पाउडर डाला है, जिससे कि सर्दी में बहुत ही आराम मिलता है। आप जानते हो कि ये सर्दियों में आप घर पे गोंद पाक बनाते हो, अड़दिया पाक बनाते हो, वैसे खूब सारे पाक बनते हैं हर एक के घर पे। तो यहाँ पे भी मैंने सौंठ का उपयोग किया है, जो काफी राहत देता है। गुड़ हमारा मेल्ट हो गया है ऑलमोस्ट, और एक डिश में ये पूरे मिक्सचर को मिक्स करने के बाद निकाल देंगे। देख सकते हैं कुछ इस तरह से डिश में प्रेस करके अच्छे से दबा दबा के सेट कर लेना है। तो है ना एकदम इजी रेसिपी, बिल्कुल भी मिनिमम इंग्रेडिएंट के साथ हमने ये बनाया है और न्यूट्रिशन से भरपूर। आप चाहो तो यहाँ पे फ्राई किया हुआ गोंद भी डाल सकते हो ऊपर से, बट यहाँ पे ऐसे ही बिल्कुल टेस्टी एकदम बढ़िया लगता है। तो आप चाहो तो यहाँ पे 2 चम्मच जितना अजवाइन का भी उपयोग कर सकते हो। बच्चों को तो बिल्कुल पसंद नहीं आता अजवाइन, पर कुछ इस तरह से आप दोगे तो बच्चों को पसंद भी आएगा और वो मांग मांग के खाएंगे।
तो अगर बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम हो जाता है तो रोज सुबह शाम ये एक-एक पीस दोगे तो बहुत ही काफ़ी राहत मिलता है सर्दी में और खांसी में। तो इस तरह से 2 मिनट के बाद हम मनचाहे शेप में कट कर लेंगे। मैंने यहाँ पे 1 चम्मच जितना अजवाइन डाला है। अगर आप बड़ों के लिए बना रहे हो तो 2 से 3 चम्मच जितना अजवाइन भी डाल सकते हो। 1 चम्मच जितना डाला है मैंने बच्चों के लिए बनाया है इसलिए। तो कुछ इस तरह से स्क्वायर शेप में कट कर लेंगे। तो है ना एकदम यूनिक रेसिपी। ऊपर से थोड़े पॉपी सीड के साथ सजा देंगे यानी कि खसखस के साथ और प्रेस कर लेंगे थोड़ा-थोड़ा तो अच्छे से सेट हो जाएगा। और अनमोल्ड कर लेंगे एक डिश में। तो लग रहे हैं ना एकदम बढ़िया अजमा पाक की रेसिपी। खाने में भी एकदम टेस्टी होता है और काफ़ी सर्दियों में आराम देता है। तो ऐसी यूनिक रेसिपी के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। तो देख सकते हैं टेक्सचर कितना बढ़िया आया है। अंदर से भी देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया, मुंह में जाते ही घुल जाता है। तो आज ही मेरे कहने पर एक बार ट्राई कीजिए। ये सर्दी के मौसम में ऐसे यूनिक रेसिपी ट्राई करना तो बनता ही है। मिलते हैं नेक्स्ट डे पे एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।